यूके में एक एक्सपेरिमेंट किया गया जहां घोड़ों और जेब्राओं को मक्खियों के बीच रखा गया और नतीजा हैरान कर देने वाला था। मक्खियां दोनों के पास बराबर आई, लेकिन जेब्राओं पर बैठने में नाकाम रहीं। जब वीडियो को फ्रेम बाय फ्रेम एनालाइज किया गया तो पता चला कि मक्खियां घोड़ों पर धीरे धीरे लैंड कर रही थीं, लेकिन जेब्राओं की धारियों की वजह से वो कंफ्यूज हो गयी, या तो टकराकर गिर पड़ी या उड़कर निकल गयी। इसके बाद जब घोड़ों को जेब्रा जैसी धारियों वाली कोट पहनाई गयी तो मक्खियां उनकी धारियों से टकराकर उड़ गयी, लेकिन उनके खुले सिर पर आराम से बैठ गईं। यानी जेब्राओं की ये धारियां खास मक्खियों से बचने के लिए विकसित हुई हैं।